कोर्स गावे हर लई मुझको छुपा लहू में मुझे पा की साफ करते मुझको छुपा लहू में मुझे पा करते पापों में मेरा यीशु तू माफ कर दे पापों में मैं गिरा हूँ यीशु ए पछताप बड़े गीता पछताप बड़े जिहड़े पछताप दे गीता ओ होरा जिहड़ी और गीत असी गाने ओ गीत और आ शायद तुहानूं पता नहीं कि जिले असी पछताप करना परमेश्वर लई कि ए उहनां दे गीतड़े जिहड़े प्रायश्चित करदे हन अपनी गलतियां लई पापां दे लई उहनां लई गीत आ अखां बंद करांगे इस कोर्स नूं इस गीत नूं कोर्स आ इक संदा है वर्शिप कोर्स आ ਇਹ ਪ੍ਰਾਚਿਤ ਵਾਲਾ ਕੋਰਸ ਆ ਇਹ ਗਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕਵਾਂਗੇ ਪਾਪਾਂ ਚ ਮੈਂ ਡਿੱਗਿਆ ਤੂੰ ਆ ਯਿਸੂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਮੁਝਕੋ ਛੁਪਾ ਲਹੂ ਮੇ ਮੁਝੇ ਪਾਕ ਕਰੀ ਲੈ ਮੁਝਕੋ पाल में मुझे पाक साफ कर दे पापों में मैं भरा हूँ यीशु तू माफ कर दे पापों से मैं भरा यीशु तू माफ कर दे अपने लहू से धो दे मेरे दिल का कोना कोना अपने लहू से धो दे मेरे दिल तेरे सिवा कोई इस दिल में मेरे होना इस दिल में मेरे होना इस दिल में मेरे होना मुझको छुपा लूं मुझे पाक साफ कर दे मुझको छिपा लहू में मुझे पाक साफ पापों से Thank you.
को भी देखे बस तू नजर आवे बस तू नजर आवे बस तू अपनी मंडली दोनों हाथ चाहे प्रभु योग तो नहीं है तेरे योग नहीं है लेकिन अस बेनती नहीं करेंगे प्रभु तू अपने लखा दूता जिमें दाऊद कहता ऐ लश्कर के लश ऐ आज के संदूक तू हजारों हजारों में लौट हाचा के कहोगे परमेश्वर तेरी उपस्थिति मैनू मार्ग देगी मैं चोना हाँ जे मैं तेरा बंदा दाऊद कहता तू तरा आज तेरी बेटी कहती तेरा बेटा कहता जगह तू तर आई खुदावन
ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਉਪਸਥਿਤੀ ਦੀ। ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਪ੍ਰਭੂ, ਤੇਰਾ ਚਰਚ, ਤੇਰੀ ਦੁਲਹਨ ਜੋ ਤੇਰੇ ਲਹੂ ਨਾਲ ਖਰੀਦੀ ਗਈ ਆ, ਜਿਹਦੀ ਕੀਮਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਕ੍ਰੂਸ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ, ਪ੍ਰਭੂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੌਤ ਤੱਕ ਵਫਾਦਾਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਤੇਰਾ ਕਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਅੱਜ ਵੀ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਚਾਹਵੰਦ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਤੈਨੂੰ ਖੋਜਦੇ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਯਸ਼ਾਯਾ ਤੇ ਯਰਮੀਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਖੋਜ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਤੇ ਭੁੱਖੇ ਪਿਆਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰਾ ਕਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤ੍ਰਿਪਤ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਆਜਾਸ਼ ਆਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀਵਨ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਜਾ, ਸ਼ਿਰਜਾ ਸਾਰੀਆਂ ਮਾਨਦੀਆਂ ਨੂੰ। ਆਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਦਾਸ ਝਿੜਕਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਿਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਤੇਰੀ ਰਾਤ, ਤੇਰੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਛੱਡਾ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਪਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਰੋਗਾਂ ਤੋਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਛੁਟਕਾਰਾ। ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਹਾਲੜੀਆ ਬੋਲਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਅਰਾਧਨਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦਾ ਸੰਖੇਪ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੁਣ ਸੁਣੀਏ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬਾ ਟਾਈਮ, ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਪੜ੍ਹਾਊਂਗਾ ਅਰਾਧਨਾ ਦੀਆਂ। ਜਿਹਨੇ ਅਬਰਾਹਮ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਬੇਟਾ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਨਾ ਪਹਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਮੋਰੀਆ ਪਹਾੜ ਦਿੱਤੇ, ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ? ਸੱਚੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ? ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦਾ ਵਚਨ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਟਾ ਨਾ ਇਸਹਾਕ ਉਹਦੀ ਕੀ ਦੇ ਦੇ, ਉਹਦੀ ਕੀ ਦੇ ਦੇ, ਬਸ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿ ਮੰਨਿਆ? ਅੱਜ ਲੋਕ ਕਲਾਮ ਸੁਣਦੇ ਆ ਪਰ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ। ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖੋਗੇ? ਰਸਤੇ 'ਚ ਪੁੱਛਿਆ ਬੇਟੇ ਨੇ ਕਿ ਡੈਡੀ ਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਆ ਉਹਦੀ ਬੇਦੀ 'ਤੇ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਖੁਦਾ ਆਪ ਹੀ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਬੋਲੋ ਆਪ ਹੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਹ ਸੱਚੇ ਅਰਾਧਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੰਦਾ। ਸੱਚਾ ਅਰਾਧਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾਸ ਅਬਰਾਹਮ ਵਚਨ ਸੁਣਿਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਫਿਰ ਮੰਨ ਲੂੰਗਾ, ਇੱਕੋ ਵਾਰ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਇੱਕੋ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਲਿਆ? ਮੰਨ ਲਿਆ। ਬੱਚਾ ਚੱਕਿਆ, ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਛਾ 'ਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਬੱਚਾ ਚੱਕਿਆ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੱਚਾ ਆਇਆ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੱਚਾ ਆਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਵੇਂ ਜੀਵਾ ਕੁਮਾਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਨ ਸੰਤ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਅਤੇ ਸੁਣੀ ਵੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਕ 'ਚ ਇੱਕ ਮੈਂ ਲੈਸਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਬਚ ਗਿਆ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸੀ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਮੱਸੀ ਬਚਾਇਆ, ਜੋ ਸੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਚਨ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਚਾ ਬਣੀ ਖੁਦਾ ਨਾਲ। ਜੀਵਾ ਕੁਮਾਰ ਨੇ ਕਦੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਟੈਸਟਮੈਂਟ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਕਦੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰਗਾ। ਪਿੱਛੇ ਦਫਾ ਆਏ ਸੀ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵਾਚਾ ਬਣੀ ਕਿ ਖੁਦਾਵਨ ਜਿਹੜੇ ਔਫਰਿੰਗ ਲੈ ਲਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆਇਆ ਕਰੂਗਾ ਨਾ ਔਫਰਿੰਗ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਰਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੋਟ ਹੋਊਗਾ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਕਿਹੜਾ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਕਿਹੜਾ, ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ? ਹੈਂਜੀ ਨਾ ਦੱਸਦਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਭੈਣ ਜੀ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸਟਰ ਡੈਨੀਅਲ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਪਰਸੋਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਕੇ ਗਏ, ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ ਦਿਨਾਕਰ ਦੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਔਫਰਿੰਗ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖਰਚਾ ਬੜਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹ ਔਫਰਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਲੈਣੀ ਸੀ, ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ। ਡੈਨੀਅਲ ਪਾਸਟਰ ਮਜ਼ਾਕੀ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁਟਕਲੇ ਯਾਦ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ, ਪਲੀਜ਼ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜੇ ਔਫਰਿੰਗ ਦੇਣ ਲੱਗੇ, ਪਲੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਕਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨਾ, ਬਾਲਟੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਔਫਰਿੰਗ ਪਾਓ
प्लीज हाथ चौड़ के बेनती खड़ाका ना होवे, देर ना समझ आई लादा तुहाडे जिहड़े तुहाडे को ऑफरिंग लैन आ रहे ने वो मीटिंग नू लीड कर रहे थे दिनाकर दी मीटिंग चंडीगढ़ में। कहिंदा मेरी बेनती आ सारी पब्लिक नू हाथ जोड़ के जिले तुसी अपनी ऑफरिंग पाओ तो बोलो चो बोलो चो बोलो चो खड़ाक ना है। एक साढ़े पादरी साहब आ वो कहते खड़ाक ही निकलता एतवार सारा। मैं दसना चाहना तुम जीवा कुमार ने एक वाचा बनी परमेश्वर जे तेरा एक नियम तू मैं बहुत वधाया तू मैं ब्लैस किया मैं भी तेरे एक नियम मानना तेरा वाचा है। उल्ले जीवा कुमार काम करते होंगे सी इंजीनियर सी जब भी ऑफरिंग मैं दूंगा तो सब तो वड़ा नोट जड़ा मेरी जेब च पाऊंगा। एक दिन कन्वेंशन अटेंड करेंगे रात की मीटिंग सी किसी की देखण गए उन्होंने पता लगे बड़े संत आ रहे हैं बड़े अच्छे तो काफ़ी हजारा लोग सी मीटिंग अटेंड की जल्द ऑफरिंग का टाइम आया तो बहुत जनता सी तो बड़ा परमेश्वर ने उस रब दास इस्तेमाल किया जिंद मीटिंग अटेंड कर गए। पता की होया जल्द उन्हें अपना पर्स कढ़िया तो पर्स में वो एक वड्डा नोट इक्को सी इक्को नोट सी 500 का जा हजार का कह लो उस समय हजार का नोट इक्को नोट सी ते बाकी उहदे को जिहड़े नोट सी उह 20 25 30 रुपए उदा पए सी। उन्हें जिले बाल्टी वाला थले कोल कोल आ रहा सी तो मन इदा कर सी यार जे मैं हजार रुपया पा दिता ऑफरिंग में तो मैं वापस भी जाना तो हले तनखा भी मिलने टाइम पिया आ तरीक भी बाई हुई है तो हले 8 दिन पे आते गुजारा किमें हो मैं कि चलेगा। वो बाल्टी वाले नज़दीक आए जा रहे सी हले तक फैसला नहीं हो रहा मैं की करा। पहले छोटा जहा नोट कढ़िया पाया तो कहना मैं खुदा ना नेम बनया होया क्योंकि मैं बड़ा नोट पाना। बाल्टी वाला जल्द आ गया तो उन्हें हजार का चक के कहा प्रभु मैं तेना वफादार रहना चाहना। उन्हें हजार का पाता हूँ रह गए 20-25 रुपए को हल्का जहा मूँह करके तो परस जेब च पा लिया। हूँ रात वापस भी जाना है रात को बंदगी लेट होना उन्हें हूँ टैक्सी फड़नी है टैक्सी वाले लिए पैसे जा चाहिए खाना भी नहीं खाधा रात का टाइम हो गया 12 बज गए मीटिंग लेट हो गई है हजार पाता तो विचार कर रहा बैठा तो मीटिंग खत्म हो गई है तो जल्द जान लगा कहिंदा प्रभु हुण मेरा जान दा इंतजाम कर मैं किवें जाणा। एक भीड़ विच्चों दी एक फैमिली चीरदी होई आई उन्हें जेवा कुमार नूं आके उहदा हाथ फड़ लिया कहिंदे तुसीं जेवा कुमार हो कहिंदे हाँ जी कहिंदे मेरी बेटी दा बर्थडे सी अज ते उह जिहदी पै गई कि मैं जेवा कुमार कोई प्रेयर करवाणी मैं पास्टर जेवा कुमार कोई प्रेयर करवाणी कहिंदे असीं केक भी नहीं कट्टिया अब मीटिंग से भी आना सी तो भैया अच्छा हो गया आप मिल गए तो हम चाहते आप हमारे क्या चलो। वो कहिंदा मैं वापस जाना वो कहिंदे फिक्र ना करो उस मीटिंग में जेवा कुमार कहिंदा मैं अपने घर लै गए घर सानू वधिया खाना खवाया केक कट्टिया मैं उस बेटी नू ब्लैस किया जिले मैं तुरन लगा जिले मैं तुरन तो कहिंदे जाना नहीं है तुहानू एक होटल से खाना खवाना होटल से लैके गए खाना खवाया ये बड़ी पुरानी गल दस रहे हो तो उत्थे एक आवाज़ पता की कहती जेवा कुमार जिस होटल से तू बैठा ना जानदा प्लेट किन्ने दी है जिहड़ी प्लेट तू खाण लगा किन्ने दी है जिहड़ा तू देता ना वह भी इत्थे लैंदा तां भी तेरी प्लेट तो कहिंदा यसम सी तेरा थैंक यू। खाना खाधा होटल ते खाना खाने तो बाद वो अपनी गड्डी ते उहनू छड्ड के आए अपनी गड्डी ते ते नाले उहनू 5-7 हज़ार ऑफरिंग दित्ती वफादार होके देख तेरा खुदा रखेगा नहीं। कई दिल बड़ा घुटदा इच्छा पूरी करनु इक्को वारी क्या इक्को वारी अपना बेटा की है बोलो अपना बेटा की अब्राहम नू क्या अपना बेटा अमोरिया पहाड़ ते लै जा तेनू की कर दे दिल कंबिया अज दिल कंबदा जिसमानी चीज़ां ली पर परमेश्वर का बहुत धन्यवाद आ किन्ने साल 29 साल हो गए मैं 30-30 साल जा रहा कभी इस दिल नहीं कटिया खुदा दे बारे
कदी नहीं घटदा। असीं इस गल ते विश्वास करदे हां। यसू से ने कहा 100 गुणा आशीष है, पर कई लोग यसू च आ गए हले तक विश्वास च नहीं है, इस गल चुक जाते हैं। वह कहते पता नहीं भैन जी कश्मीरों, मैं सही कह रहे, उड़ जाते हैं लोग इस गल तो, ठंडे पै जाते हैं, फिर बड़ी अन्य भाषा बोलते, दुआ करते, फास्टिंग भी करते, इस गल तो चुके हुए आ। अब्राहम चुकया नहीं, उन्हें वह चीज़ दी जी कभी कोई दे, बच्चा कौन दे सकता, कोई 1000 दे सकता, 2000 दा, 10000 दे सकता। आ हुण भी एक इत्थे कुड़ी बैठी पिछे काकी पिंड दी, उन्हें मैनूं पिछले 15 दिन पहला 10000 रुपया दित्ता, पता इन्हां दे हसबैंड नूं पहले तो 10000 दित्ता, कहिंदी ये तुसीं इत्थे खाणा खवा दो। मैं कहा भी खाणा खवा देवांगे पर हले नहीं, रुक जा, इत्थे प्रभु भोज दी मीटिंग करनी है, जिदन करांगे साडा गलास बन इन्हां दिनां च आ जाणा गोल्ड दा, असीं खाणा करांगे, तेरे 10000 उस खाने से पा देवे। मैं तो दसना चाहना, बीजन वाला वड़दा है, बीजन वाला 100 गुणा बरकत कही है सुमसी ने देने वाले नू। अब्राहम ने वो चीज़ दी जिहड़ा कभी भी कोई दे, बच्चा चक्या एक कोई बेटा, किन्ने साल बाद मिलया, बोलो किन्ने साल बाद, बोलो किन्ने साल बाद, हाँ जी 90 के 100, देख लो पढ़ लो किन्ने किन्ने लिखिया, किन्ना भैन जी देख लो किन्ने साल बाद। बच्चा बीबी भी नहीं पूछया, मैं लगता उन्हूं पता होना जे तेरा आ हथ दान करे तो इनू, कई बार बंदे भी डिक्का पा देंदे, कई बार बीबी भी डिक्का पा देंदी, नारी तो कई बार ना बीबी पाती ना बंदा पाता, आप ही ढिका प बनया हों रबली। इन्हें अपने किसी को पूछा नहीं, इन्हें अपना बच्चा चुकया। बाइबल के मुताबक उसले पहलों गधे होंदे सी, किन्ना को पता, अमीर लोगों को, जां हुण अमीर लोगों को कार ना, सिटी होंडा XUV, बोलो आप खोदे ना अमीर ज़्यादा अच्छे, अच्छा बलैनो लीती नवी I-10 I-20, उस वेले गधा ही 4 सिलेंडर का सी बोलिए बोलो गधे होंगे सी, गधे गधे ते लिखा, उन्हें सारा कुछ लद्या, बच्चे नू नाल जाके बच्चे ने पूछा डैडी जी वो पेट कितने जड़ी खुदा नू चढ़नी, ते इको अविश्वास की भाषा की पता की है, खुदा की करेगा, खुदा लोड़ पूरी करेगा, जो कुछ तू मुँह तो बोलेगा खुदा वही उत्पत्ति की है पैदा करेगा। ये बाइबल दी गल आ, जो कुछ तू बोलेगा वह की हो जाएगा, उदे ही होएगा, उदे होंगे, पर असी बोलते नहीं, असी विश्वास दी गल नहीं बोलते, असी बिना विश्वास तो, विश्वास हैगा है पर बिना विश्वास वर्गा विश्वास होंदा नहीं। तदी एक गल लिखी जकूब कहता, तुसी ए नहीं कि तुसी मांगदे नहीं, मांगदे पर तुहानू मिलदा, क्योंकि तुसी उस भाषा नहीं बोले जिहड़ी खुदा चाहुंदा है। तुसी अगर देखो ना कि तुहाडा हसबैंड आ रहा चर्च, मैं देखदी पई हां, दुआ करदी आ रहा, इदां दी भाषा बोलोगे, मेरा बच्चा छड गया है नशा, मेरा घर वाले ने हुण नहीं पीणी, प्रभु तेरा थैंक यू, मैं देखदी पई हां अपने विचारां च रखो उहनू, वो आ रहा, मैं देखदी पई उत्थे बैठा आ, उहदे रो रहा आ खुदा दे अगे, जिहड़े इदां दे विचार देखोगे ते तुहाडियां गल्लां तुहाडे विचार उत्पत्ति पैदा करनगे तुहाडे परिवार च। इहनू कहिंदे विश्वास, जे नहीं आ जिहड़ी विश्वास की अद्भुत रेखा बुक है ना डॉक्टर पॉल जोंगुचो दी, उहने इदां चीज़ां पैदा कीतियां, उह इदां देख रहा अखां दे बंद करके कैंसर जा रहा लोगों का, अखां बंद करके देख रहा लंगड़ा चल रहा है, वह देख रहा टुटे परिवार जुड़ रहे आ, वह अपने इदां दर्शन नूं बणाउंदा ते खुदा उही कर दिंदा। तुसीं अपने घर नूं देखोगे ना, तेरे को 4 घर हैगा, तेरे को 5-7 मरले का नहीं, अज नहीं देखोगे दुआ च, इत्थे मैं उहदी रसोई बनाई आ, हाँ जी इत्थे वह बनाया, इत्थे बनाया, एक दिन देखोगे अपने दर्शन की देखोगे पूरा होंदा देखोगे। तदी एक लाइन लिखी कूब दी पुस्तक, तू अपने दर्शन की कर ला, लिख ला, मेरा दर्शन लिखा ही नहीं, मैं लिखा ही नहीं कभी, लिख के दुआ की नहीं। ये गल्लां जिले तुसी उच्चरोगे ना तो उत्पत्ति पैदा करनगे। लिखा जिले पूछा कि डैडी बच्चा कितने, वो जी भेड़ कितने, कहता बेटा इसहाक
खुदा महिया करेगा। जिले गया मोरिया पहाड़ से लकड़ा चिर लीतियाँ, यदा बाइबल का कहती वो आराधना कर रहा है खुदा, सच्चा आराधक से उत्ते बेदी से जाके बच्चा रख्या। हले वे चाकू इदा उन्हें कढ़िया या मारन लगा, एक आवाज़ आई, बोलो आवाज़ की आई, अब्राहम बस मैं तेरे प्यार नू की कर लिया, मैं तेरी मुहब्बत नू देख लिया। मैं इदा समझा, इदा समझा जीवा कुमार नू, जिले उन्हें इदा पाता होना तो खुदा ने भी क्या होना। हुण मैं देखा तू खड़ा मेरे कलाम ते, जिहड़ी वाचा बनी ना आपां जिहड़ियां वाचा बनदे ना, प्रभु मैं सच्ची तौबा करदा, मुड़ के पाप नहीं कर, मैनू क्षमा कर। मन फिराने ना ते असीं करदे नहीं, असीं फेर करदे हां, फेर कहने दुआ की खुदा ने पर सुनी नहीं। तू ये भी देख ला कि उस तो बाद तू की पछताप करने तो बाद, बस मैं लैं तो बाद तेरा जीवन हैगा हाले हुंदा नहीं, कली दुआई दुआ हुंदी, होर कुछ भी नहीं हुंदा, सिर्फ दुआ हुंदी आ, होर कुछ भी उच्च कुछ नहीं हुंदा। वो जिहड़ी पिछली जिंदगी आ वो हले भी तेरे च बरकरार है, मेरे च भी आ जाती कई बार, इदा नहीं आ मेरे च भी आती, जल मैं बहुत ही प्रेयर करदा फिर वो बंधन टुट जाता मेरे उत्तों, जल मैं रोपन ना खुदा दे के कमरे च प्रभु मैं फिर उसी चला गया, वो मेरे विचार से फिर मैं टुटदा, फिर खुदा मनु स्टैंड कर दिता, फिर मेरी आवाज़ च लुफत, फिर उही परे उही शक्ति उही बल मेरे ते आंदा, फिर आके मैं आत्मा च हो जाना। परमेश्वर जानदा तुसी कौन हो, लेकिन अब्राहम नू खुदा ने कहा बस देख, आवाज़ आई एक पिछों, कहिंदा पिछे देख, जिहड़ी गल उहने रस्ते च बोली सी ना उन्हें देखी नहीं सी, पर कहिंदा खुदा भी की करेगा, महिया करेगा। उस आवाज़ नू लैके परमेश्वर ने दी आवाज़ सुनी, कहिंदा पिछे देख, तेरे लिए इस बेदी ते भेंट चढ़ाऊं मैं, तेरे लिए पहले की कीती है, तेरी आवाज़ सुनी आ, महिया कर। उन्हें लिखा मेमना फड़िया तो उस बेदी ते की कर दिता, तो खुदा नू दी भेंट की आई, उहदी सच्ची आराधना नू पसंद आई। इह आ मेरे भैण भराओ तरीका बाइबल दा, जिओ कहिंदा नहीं मेरा इक्को ही बेटा आ, हाँ जी मैं किद्दां दे देवां, यही गल ही जीवा कुमार सोचता सी, मैं जाऊँगा किदा किदा होगा, जिस आदमी ने खुदा की विधि तोड़ी है ना वो इदा सोचता मेरे घर का किमें चलेगा, जे मैं खुदा नूं दूंगा तो मेरे तो इन्ने तो आते भी नहीं, मैं किदा चलावांगे, वो खर्चा किदा पूरा करांगे, ये किदा पूरा करांगे। अधूरे आदमी तेरे लिए कोई आशिश नहीं। जबूर नबी एक गल कहिंदा, जबूरां विच गल लिखी आ, कहिंदा पूरे बंदे लई, बोलो पूरे बंदे लई, किन्नी आयत लिखिया आ बोली जा मूँह जवानी, बोलो किन च लिखिया, पढ़िए जी 18-25, दयावान ली तू अपने आप नू दयावान विखाएगा, सुनिए दयावान ली तू अपने आप नू दयावान विखाएगा, अपने आप नू की दिखाएगा, दयावान दयावान दिखाएगा, और पूरे मनुख ले तू अपने आप नू पूरा, पूरे बंदे ली जिहड़ा पूरा चलदा ओहदे लई की दिखावेगा, अपने आप नू पूरा विखाएगा, अपने आप नू पूरा विखावेगा, और शुद्ध ली तू अपने आप नू शुद्ध विखावेगा। ये गल्लां आ खुदा दिखालेगा, उस आदमी दिखालेगा जिहड़ा उहदे नाल पूरा की है चलदा। अब्राहम ने गल कही तेरा ईमान देख लिया, उहनूं उह नाम दिता, कहिंदा तू की आ, तू धर्मियां दा की ठहरेगा, पिता ठहरेगा तू। इसे असीं कहिंदे इब्राहम इसहाक ते यकूब दे परमेश्वर, अज्ज तेरा धन्नवाद करदे हां। मेरे भैण भराओ ये वड्डी गल आ कि जिन्हें कुरबानी थी उसकी सच्चे आराधक कलाम नू सुन गए, आवाज़ आ परमेश्वर की वचन उदा, तो उन्हूं की करनगे, तो उहदी भी जिले वह भी दुआ करेगा, जो उन्हें पूरा किया, पूरी आवाज़ सुनी तो पूरा किया, तो खुदा भी ईमानदार की आवाज़ सुन के उन्हूं की करेगा, पूरा करेगा। जब तू नहीं सुनेगा तो तेरी भी वह नहीं सुनेगा। ये तो बाइबल कहती है बहुत लोग खुदा का कलाम सुनते पर पूरा करने देरी करते हैं, उन्होंने पूरा नहीं करते, फिर कहेंगे असं परसों 15 साल चलते हो गए, पता नहीं क्यों नहीं होंगे, जिदन तू पूरा चलेगा उदन ही हो जाना पूरा, तेरे 15 साल ठीक हो जाने। यह है सच्ची आराधना। दूसरी गल तुम पहले भी गल कही, पौलुस ते साल ने सच्ची आराधना की, सच्ची सच्चे आराधक से, रात जेल के अंदर प्रार्थना कर रहे सच्चे आराधक,
जेल हिल गई, गा रहे सी रात, गा रहे सी रात, गांदे सी ते बजांदे सी, टोलकी नहीं, बाजा नहीं, हैं जी, रोल लैंड दा जड़ा चल रहा है ये नहीं, कुछ नहीं। सच्चे आराधना करने वाले बंदे नू कुछ भी ना बजाओ तो अभी तुहानू ते गाना की आएगा आनंद आएगा। वैन ही ने अपनी पुस्तक चा लिखिया, वैन ही ने उन्हें किताब मैं पढ़ी, कहता एक वर्शिप कर रहे थे, मैं उस वर्शिप च गया, एक आदमी ने साजा बाजा ना वर्शिप की, कहता कोई आनंद नहीं सी। एक नॉर्मल आदमी उठाया, उन्हें गीत गाया, कहता उन्हें मेरे हार्ट नू टच किया, उन्हें बड़ी सिंपल जी बात ची कोर्स गाया, उन्हें दिल नू की किया, उन्हें छू लिया। पता क्यों? ये सच्चा राधा का उन्हें लिखा जड़ा दिल तो की कर रहा है। अज के गीत पता की है? रोला रप्पा एक टुक गीत आ रहे हैं। असल च बाइबल के गीतों ना छुटकारा आ, जो असं बाइबल के गीत गाने सही आराधना करते हैं, ये बंधन टुटते, इंसान अपने पापा तो मुक्त हों, अपनिया बीमारियों तो मुक्त हों, दुष्ट आत्मा तो मुक्त हों, पवित्र आत्मा ना भरपूर हो जाता, वह दिल जरा हर्ष ना भर जाता। जी आराधना लोग करते हैं ना, जेडे बाइबल पढ़ते, चेक करा करो जो लोग गीत गाते हैं, इन आराधना के आनंद नहीं आ जो बाइबल के गीतों में आनंद आ। एक दिन मैं 2 बजे तक आराधना करता रहा, एक बार वर्शिप करता करता आराधना करता गया 2 बजे तक, 4 घंटे मैं एक करी बड़ी पुरानी गल लगा रहा आराधना कर, मैं पुत्र आत्मा ने उभारिया। जिन्हें आराधना करते गया तो लोगों से आस्ता आस्ता पुत्र आत्मा उतरना शुरू हो गया, बीमार हो चंगे होने शुरू हो गए। बहुत पुरानी गल, मैं वर्शिप 2 बजे तो लोग कन्ने पाशाह ना भर गए, तकरीबन तुर भर गए और लोग खील हो गए, दुष्ट आत्मा गया के डिगियाँ। मैं 2 भविष्यवाणियां भी कीतियां उस जगह उत्ते। ये पता कदों होंदा? जिले सारा चर्च पास्टर ना एक मन हो जाता, सच्ची आराधना कर दी तो असमान का खुदा अपने लोगों में की आ उतर आता। फिर एक भैन ने यसुम सिंह वेख्या उस आराधना में, उस दिन यसुम सिंह कहती इतने खड़े से, उन्हें देखा यसुम सिंह उस आराधना के खड़े। 1 घंटा पुत्र आत्मा च भरी रही, मैं पूछया की देखा, कहती जी मैं उन्होंने वेख्या वो इत्थे खड़े से। पहलो शब्द होर लेंदी सी, हुण अन्ने पाशा च खुदा दी की करदी सी, आराधना करदी। मैं किनू वेखी होया तुहानू? कहती यसुम सिंह इत्थे खड़े से, रोई जांदी सी, कहती मैं इत्थे खड़े देखिया। मैं कहा फिर की होया? कहती पता नहीं मैं उपर लै गया। खुदा दी सच्ची आराधना जड़ी ना वो तुहानू स्वर्ग ते लै जाएगी, इत्थे बैठे बैठे तुहानू स्वर्ग दिखा लेगी सच्ची आराधना। ते सच्चे आराधक नहीं अज, अज साज बाज रोला रप्पा शोर शराबा नचना टपना, लोगों सच्ची रा, यह सच्ची आराधना नहीं है, ये इमोशनल, लोग इमोशनल हो पे, ये कोई आराधना नहीं है। जिन्हें तुम कहने ना लोग ऐ करते ऐ करते ऐ करते ऐ करते, ये कोई सच्ची आराधना नहीं। सच्ची आराधना च इंसान टुट जाता, उसका हिरदा प्राचितली खुदा के सामने उंडेलिया जाता, यह सच्ची आराधना। बाइबल में देखिए मैं जिले लिखा कि वह सच्ची आराधना करते, पता कि करते जेलिया को कि जेली को की हिस्सा दी, एक चम्मच एक चीनी की प्लेट अचक है नहीं, चीनी आ नहीं जी चाह च पाई दी, फौजियों को एक मग हों पुराने फौजियों को, क्यों जी इदा उच्च चाह पीते स्टैंडर्ड का कप कोई नहीं, जो 100 रुपए का कप लैके आने, लैके आने 100 के कप रंग रंग बिरंगे, वो कप नहीं, एक नॉर्मल लोहे का मग से उत्ते रंग किया, फौजी आदमी चाहे ऑफिसर हो चाहे वह करनल उच की पीता सी, बोलो उच की पीता सी, किन्ने बजे? जिन्ने बजे मैं पीनी, 4 बजे पीते सी, उन्हें टाइमिंग सी। सुनिए इन्हों को एक प्लेट होंगी सी वाइट जी चीनी रंग की, जेलिया को भी रात को वर्शिप कर रहे चम्मच ना, रात को गागा के की करते सी वर्शिप, उन्हें वर्शिप जिहड़ी सी इदा नहीं सी कि अपने आप प्रगट करने वाली, सच्ची आराधना कर रहे थे। असमान तो पवित्र आत्मा उतरिया, बाइबल कहती जेल दी अन्नियां की हो गई, हिल गई, इदा हिली जगह हिली, उत्थे रौला पिया, सुपरिटेंडेंट जेल डर गया, कहिंदा कैदी भज गए, तो पलूस साल पता कहिंदे ना डरो साहब बहादुरो
ਅਸੀਂ ਕੀ ਹਾਂ? ਇੱਥੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਰੱਬ ਦੇ ਲੋਕ ਡਰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਭੱਜਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਹੀ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਕੁੱਟਿਆ ਸੀ, ਜ਼ਖਮ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ, ਉਹਨੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਕੀਤੀ ਆ? ਟਕੋਰ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਲਾਈ ਆ? ਮਲਮ ਲਾਈ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦੇ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਦੇਖਦੇ, ਇਹੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਦੇਣਗੇ। ਇੱਕ ਭੈਣ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇੱਕ ਸਿਸਟਰ ਨੇ ਬੜੀ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਚਰਚ ਵਿੱਚੋਂ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਬਹੁਤ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਬੜਾ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਦੀ ਸੀ। ਚਰਚ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਚਰਚ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਪਾਸਟਰ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਪਾਸਟਰ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਰੀ ਬੋਲ ਦਿੰਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਹੰਬਲ ਹੋ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਬੇਟੀ ਲਈ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਇਸ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਸ਼ਮਾ ਕਰ, ਇਹ ਜਾਣਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਪਾਪ ਕਰਦੀ ਪਈ। ਕਲੀਸਿਆ ਟੁੱਟ ਗਈ। ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਅੱਜ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਕਿਧਰ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕਿਹਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਚਿਤਾਰਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕੀਤਾ ਬੇਟੀ, ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਲਈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹ ਨਿਰਾਸ਼ਾ 'ਚ ਚਲੀ ਗਈ, ਉਹ ਲੜਕੀ ਜਿਹਨੇ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ, ਬਹੁਤ ਟੁੱਟ ਗਈ। ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਸੱਲੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਫਿਰ ਲੁੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸਟਰ ਕੋਲ ਆਈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਈ ਵਾਪਸ, ਆ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ? ਕਹਿੰਦੀ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੌਰੀ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਛਤਾਪ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਦੀ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਮਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਰੋਂਦੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਮਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰੇਂਗੀ, ਸ਼ਮਾ ਮੈਂ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਤੈਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਮੁਰਗੀ ਦੇ ਪਰ ਚਾਹੀਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਰਗੀ ਦੇ ਪਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਲਿਆ ਦੇ ਇੱਕ ਥੈਲਾ, ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਸ਼ਮਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਸੌਖੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਲਿਆ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਮੁਰਗੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਗਈ, ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਾਰਾ ਲਿਫਾਫਾ ਭਰ ਕੇ ਲਿਆਈ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਪਾਪ ਸ਼ਮਾ ਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹਲੇ ਵੇਟ ਕਰ, ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਸ਼ਮਾ ਮੈਂ ਕਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਤੇਰੇ ਪਾਪ, ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਜਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ। ਉੱਚੀ ਜਿਹੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਗਏ, ਪਹਾੜੀ ਟਾਈਪ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਬੋਲੇ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਉੜਾ ਦੇ, ਛੱਡ ਦੇ, ਖੜ ਥੱਲੇ ਛੱਡ ਦੇ। ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਲਿਫਾਫਾ ਹਿਲਾਇਆ ਅਤੇ ਪਰ ਕੋਈ ਐਨੂੰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਐਨੂੰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਐਨ ਚਲਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਲਿਆ ਸਕਦੀ? ਬਸ ਸਿਖਾਉਣਾ ਹੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਗੇ? ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਬੇਟਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਗੇ? ਬਹੁਤ ਤੋੜ ਦੇਣਾ ਆਸਾਨ ਆ, ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ। ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਦਿਲ ਤੋੜ ਦੇਣਾ, ਆਪਣੇ ਗੁਆਂਢੀ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦਾ, ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਤੋੜ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਵਧੀਆ ਗੱਲਾਂ ਆ। ਤੋੜ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈਣਾ ਕਲੀਸਿਆ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੀ ਆ, ਮੁਸ਼ਕਲ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਆਉਣਾ ਭਾਰੀ ਪੈ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਮਾਰਦੀ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਉਹਨੂੰ ਆਉਣ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇਗਾ। ਹੈ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ, ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰ ਦੇਣੀ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਉਹ 'ਚ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਵਾਰ ਵਾਰ, ਜੇ ਤੂੰ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਆ? ਮੁਸਲਿਮ ਬੇਟਾ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਪ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਿਆ, ਉਹਦੇ ਗਲੇ ਲਗਾਇਆ, ਮੁੰਦਰੀ ਤਾਰੀ, ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦੀ ਕੀ ਪਾਤੀ, ਕੀ ਕਹਿਤਾ ਉਹਨੇ? ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਛਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖਾਦਮ ਇਹੀ ਕਰੇਗਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਲੌਟ ਕੇ ਆਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਓ, ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣੀਏ, ਬਾਈਬਲ ਤਾਂ ਲੈ ਲਈ, ਬਾਲੂ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰੀਏ। ਅਬਰਾਹਮ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਵਚਨ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਵਚਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਮੰਨਿਆ, ਗਿਆ, ਬੱਚਾ ਲੈ ਗਿਆ, ਔਰ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਖੁਦਾ ਮਹੀਆ ਕਰੇਗਾ। ਅਤੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਉਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਕਹੀ ਸੀ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਪੂਰੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਕੇ ਦੇਖ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਮੇਮਨੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਆ, ਮੇਮਨਾ ਮਹੀਆ ਕੀਤਾ, ਬੱਚਾ ਸਲਾਮਤੀ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਆਇਆ, ਤੇਰੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਛੇ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲੀਏ, ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ, ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਏ। ਮੈਂ ਬਿਮਾਰੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਯਸੂ ਦੇ ਕੋੜੇ ਖਾਨਾ ਮੈਂ ਕੀ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਏਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੋਲੋਗੇ ਸ਼ਬਦ ਉੱਚਰੋਗੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਖੁਦਾ ਤੇਰੇ ਵਚਨਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ? ਆਚਾਰੇ ਕਰਮ ਕਰੇਗਾ। ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਸ਼ਰਾਪ ਯਸੂ ਸਿੰਘ ਨੇ ਚੱਕ ਲਿੱਤੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਨ 'ਚ ਦੇਖੀਏ, ਆਪਣੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਦੇਖੀਏ, ਪ੍ਰਭੂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ।
मैं तेरा थैंक्स करदा। जिले इदां दे शब्द बोलोगे यही देखोगे। अज तेरा घर वाला नहीं चलता, देख वह गुट्टियां ते बैठा रो रहा है, अपनी प्रेयर च देख प्रभु मैं जानती वह गुट्टियां ते है। इदा देखो अपने दखा नूं बंद करके दर्शन देखो अपने बनाओ, वह गुट्टियां ते बैठा रो रहा है, पछताप कर रहा है। जिले यह विचार तरह उसकी थैंक्स करना शुरू करिए, प्रभु जी तेरा धन्यवाद, वह बैठा दुआ इदा करिए, एक दिन देखोगे रोंदा तो नज़र आएगा। तदी हकूब कहिंदा तू अपने दर्शन की कर ला, लिख ला। अज तेरा कारोबार नहीं चलता, तू मूँह तो बोलना शुरू कर। पीजी वर्कस कहिंदे तेरे मूँह में तेरे घर के लिए आश्चर्य कर्म है, तेरी चंगियाई लई तेरे मूँह च आश्चर्य कर्म। आश्चर्य कर्म मेरी जबान दे उत्ते आ, तू बोलेगा तो खुदा की आ करेगा, तू नहीं बोलेगा खुदा नहीं करेगा। इस करके अब्राहम अपने बच्चे वापस लैके आया। सच्ची आराधना ने जेल के दरवाजे तोड़ दिते। हुण एक लाइन पढ़ के बंद करांगे, 5:11 पढ़िए। देखिए 5:11 पढ़ी, इत्थे इत्थे एक लाइन लिखी ना, देखिए। ऐं होया कि याजक पवित्र स्थानों बाहर निकले, उन्होंने सारे याजकों ने जो हाजिर सन अपने आप नूं पवित्र किया होया सी। दूसरा इतिहास 5:11 है, हाँ उन्होंने अपने आप की पवित्र किया होया सी। बोलो रब दे सेवकां ने अपने आप नूं की किया पवित्र, बोलो की किया पवित्र। तदी वह लाइन लिखी जिवें तेरा बुलाण वाला पवित्र आ, तिवें तुसीं भी की होवो पवित्र होवो। ते पवित्र लोकां च खुदा आंदा, अशुद्ध लोकां च नहीं। जिले सच्ची आराधना करोगे तो बंधन टुटते जाएंगे, असी उस वेले पाक होंदे जावांगे, तो खुदा अपने लोकां च की आ उतर आवेगा। ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਔਰ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰੀ ਸਿਰ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹਾਂ, ਅਤੇ ਲੇਵੀ ਜੋ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਨ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ, ਅਰਥਾਤ ਆਸਾਫ ਅਰ ਹਿਮਾਨ ਅਰ ਯਦੂਥੂਨ ਅਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਕਤਾਨੀ ਲੀੜੇ ਪਹਿਨ ਕੇ ਖੰਜਰੀਆਂ ਅਤੇ ਸਤਾਰਾਂ ਅਰ ਬਰਬਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਗਵੇਦੀ ਦੇ ਪੂਰਬ ਵੱਲ ਖਲੋਤੇ ਸਨ, ਅਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ 120 ਜਾਜਕ ਤੁਰੀਆਂ ਵਜਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਤਦ ਐਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਦ ਤੁਰੀਆਂ ਦੇ ਵਜੰਤਰੀ ਅਰ ਗਵੰਤਰੀ ਮਿਲ ਗਏ ਭਈ ਯਹੋਵਾ ਦੀ ਉਸਤਤ ਅਰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ। ਜਿਲੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ? ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤੁਰਿਆ, ਤੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਆਤਮਾ ਕਿੱਥੋਂ ਉਤਰਨਾ? ਖੁਦਾ ਦਾ ਆਤਮਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਤਰਦਾ ਜਿਲੇ ਦੋਨੋਂ ਜਾਣਿਆਂ ਦੇ ਸੁਰ ਕੀ ਆ, ਮਿਲ ਜਾਣ। ਜਿਲੇ ਪਰਜਾ ਵੀ ਗਾਉਣ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਕੀ ਆ? ਤਦੀ ਬਾਈ ਚਲੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈਓ ਇੱਕ ਮਨ, ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਵਿਚਾਰ, ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੀ ਚਾਹ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਉਤਰ ਆਵੇ। ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਿਲੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੁਣਾਈ ਦੇਵੇ। ਇੱਧਰ ਖਿਆਲ ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰ ਕੀ ਸੀ? ਇੱਕੋ। ਬੋਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰ ਕੀ ਸੀ? ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਐ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰ ਇੱਕ ਸੀ। ਔਰ ਫਿਰ ਅਰ ਜਾਂ ਤੁਰੀਆਂ ਅਰ ਖੰਜਰੀਆਂ ਅਰ ਗਾਉਣ ਦੀਆਂ ਸਾਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਵਰ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਯਹੋਵਾ ਦੀ ਉਸਤਤ ਕੀਤੀ। ਇੱਧਰ ਸੁਣੀਏ, ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਸਵਰ ਆਪਣਾ ਸਵਰ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ, ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨਹੀਂ। ਤਦੀ ਸ਼ਾਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸੰਗ ਦਾ ਸਰਫਾ ਨਾ ਕਰ। ਬੋਲੋ ਆਪਣੇ ਸੰਗ ਦਾ ਸਰਫਾ ਨਾ ਕਰ। ਬੋਲੋ ਆਪਣੇ ਸੰਗ ਦਾ ਸਰਫਾ ਨਾ ਕਰ। ਉਹ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇਨਲ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਗਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ। ਬੋਲੋ ਜਿਹੜੇ ਪਰਸੋਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਕੇ ਗਏ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਉੱਥੇ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਬਹੁਤ ਆ ਰਾਤ ਨੂੰ 200-300, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਗਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ। ਅਤੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਗੁਆਂਢਣ ਨੂੰ ਬੜੀ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਬੋਲ ਕੇ, ਨੀ ਤੇਰੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ, ਨੀ ਤੇਰੀ ਵੈਸੀ ਨਹੀਂ। ਸੁਣੀਏ ਬਾਈਬਲ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ, ਸੁਣੀਏ ਖਿਆਲ ਨਾ। ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸੰਗ ਦਾ ਸਰਫਾ ਨਾ ਕਰ, ਉੱਚੇ ਸੁਰ ਨਾ ਕੀ ਕਰ, ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ। ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਲਈ ਗਾਣਾ ਫਿਰ ਬੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਮਰੀ ਜੀ ਨਾ ਗਾਣੇ, ਹੈ ਨਾ। ਔਰ ਕੀ ਲਿਖਿਆ? ਲਿਖਿਆ ਸੰਗ ਅੱਡ ਕੇ ਪੁਕਾਰ, ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਖ? ਯਹੋਵਾ ਦੀ ਉਸਤਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਭਲਾ ਹੈ, ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਜੋ ਸਦਾ ਦੀ ਹੈ। ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਭਲਾ ਆ ਤੇ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਕੀ ਆ? ਸਦਾ ਦੀ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਸਦਾ ਦੀ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਸਦਾ ਦੀ ਆ। ਔਰ ਤਾਂ ਉਹ ਭਵਨ ਅਰਥਾਤ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਭਵਨ ਬੱਦਲ ਨਾਲ ਭਰ ਗਿਆ। ਇਹ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਰਹਿਮਤ ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਦੀ ਨਾਤੀ ਕਰ ਹੈ,
रहमत साडे रब दी। इदा गांदे होणगे, यही गांदे सी, ते लिखा जिले गांदे सी ते पवन दी महिमा ने की हो गया, पर गया। एहो जी वर्शिप करिए, एहो जा गौणा गाइए कि ए पवन दे प्रताप ना की हो जाए, पर जे इनू कहंदे कि अज वर्शिप होई। बड़े बड़े गायकर कहंदे बहुत अच्छा गायकर आया सी, मैं पुछना किते उत्थे कुछ होया, कहंदे होया होया तो कुछ नहीं, ते वर्शिप कादी सी। हुण कलाकारी आ, वर्शिप नहीं है। बाइल पढ़ना ध्यान ना सुनो, हुण तां कलाकारी रह गई आ, कैसेट कढ़ी उहदी चल रहे गीत इहदे चल रहे, कलाकारियां आ। वर्शिप खुदा नूं खुश करन लई नहीं आ, मनुख चंगा समझदे आ। ऐसी वर्शिप करन लई हुण मैं तुहानूं दस्सां, चंडीगढ़ एक टीम आई वर्शिप करन लई, बस ओह वर्शिप करदे सी 3 घंटे, होर कुछ नहीं सी करदे। तुहानूं पता नहीं उस मीटिंग 'च की होया, पता की होया, जिहड़े वर्शिप कर लंगड़ा उठ के तुरदा सी, गाउंदे सी, गाउंदे सी, अन्ना देखदा सी, बहरा सौंदा सी, दुष्टात्मा गया के गिर गईयां गाउंदे गाउंदे। एक और चमत्कार होया जिहड़ा अज तक नहीं मैं सुनिया, उस तो बाद कदी अज तक नहीं सुनिया। उन्हें कहा जिन्हें दंद खराब हो दंद नवे आ जाएंगे, तो तुहानूं पता जिहड़े तुहाडे विच किन्नियां दे इदां दा सिस्टम खराब होया पिया है जी। उन्हें कहा किनू किनू किहड़ा किहड़ा दंद चाहिए अपना हाथ रखो। ये उत्थे चमत्कार होया, वह गा रहे सी, तुहानूं पता किसी दे चांदी दा दंद लग गया निकलिया होया, किसी दे गोल दा दंद आ गया, किसी सोने दंद आ गया, किसी दे इदा दंद फिट हो गया रुझल दंद, जिवें उहदा पहला दंद सी। तो लोगों ने आके चक चक के दिखा ले सोने दे चांदी दे, हैं जी, इदा लगता तो हो सकता, पर पता कदों होया, वह सिर वर्शिप करते सी। ते नवें दंद की सी, हुण लवान जाओ 2500 3000 1500 15000 20 जवाड़ा 1 लख दा 1.5 लख दा मुफत च लवाओ, गा गा के बोलो किदा लवाओ बोलो, पर वर्शिप उहदी इच्छा ना होवेगी तो लगेगा, जे मेरी इच्छा ना होवेगा तो फिर बाजारों 3000 दा ही लगेगा, 2000 दा लगेगा, 5000 दा लगेगा, उहदी इच्छा ना गावांगे तो फिर फ्री च लगेगा। ये चंडीगढ़ एक टीम आई अज तक इदां दी, उस तो बाद मैं टेस्टमनी कदी नहीं सुनी। इदां दी वर्शिप करांगे अपने चर्च विच, खुदा नवीं चीज़ां पैदा करेगा, ठीक आ। इहनूं कहिंदे वर्शिप करनी, इहनूं कहिंदे वर्शिप करनी। अगर तुसीं असाफ, असाफ बारे पढ़ोगे, असाफ दाऊद दे वचन बहुत पढ़दे सी, दाऊद जबूर, कोई असाफ दे जबूर गाए, मूसा दा जबूर, मूसा जबूर लागा, दाऊद दे जबूर लागा, असाफ दे जबूर अलग आ, मरियम दा गीत कोई और आ, ते मार्था दा गीत कोई और आ। अगर तुसीं इहनूं देखो ना वर्शिप टीम नूं बाइबल चों इदां सिखाया नहीं जांदा, क्योंकि सानूं तां और कुछ सिखाया जांदा, लेकिन मैं तुहानूं एक गल डीपली सिखाना, वर्शिप करन वाले अपने घर विच नवीं चीज़ां उत्पन्न कर सकते हैं। जे रोज दिल तो गाओगे तो खुदा नवीं चीज़ां उत्पन्न कर पैदा करेगा थोड़े विच। तरीका है आवाज़ा बूझा ना, नहीं ये तो दिल दियां गल्लां आ, उहदे नाल जुड़िया हुई आवाज़ नूं नहीं खुदा नूं चाहीदी, खुदा नूं हर तो दिल तो उहदी प्रस्तिश चाहीदी दिल तो। मैं भी कल उपर कमरे च अंदरों कुंडा मारिया, उपर ले जाके उत्ते बह के गाया, उत्ते जाके मैं वर्शिप कल्ले ने की गा रहा सी, मैनू लुफत आ रहा सी गा गा के। एक दिन मैं इत्थे 1.5 घंटा वर्शिप कीती, एक दिन मैं उहदे च घूम घूम के, एक बार मैं इत्थे प्रेयर कीती, आत्मा च गाया जांदा ते मेरा, मैं उत्थे डिगन लगा, इदां दा एक फ्लो आया, जां नेरी आई, मेरे पैर उखड़ गए। ये सच्ची वर्शिप जिहड़ी ना, आदमी दे पैर की आ, इदां लिखिआ कि जिहड़े जाजक तुरिया बजांदे सी ना, की होया पढ़ीए, अते जाजक बदल करके सेवा लई खड़े ना रह सके, जिहड़े उत्थे कहते परमेश्वर दा बदल उतरिआ आत्मा दे विच, लिखिआ जाजक वर्शिप करदे खड़े ना रह सके, खड़े नहीं रह सके वर्शिप कर दे, और क्यों जो परमेश्वर दा भवन यहोवा दे प्रताप नाल भर गया सी। यह अच्छी वर्शिप जिलों दी महिमा नाल भर जाओगे ना, जगह भरेगी ते तुसीं खड़े भी नहीं हो सके, तुसीं तुहानूं खुदा दा आत्मा के जिले गिरेगा तुहाडे ते, तुसीं उत्तों चैक करके देखियो, कोई रसौली नहीं होनी, कोई फेफड़ा खराब नहीं होना, कितने गुटनिया च दर्द नहीं होना, कितने किदा कन्न नहीं खराब होना, सिर नहीं दुखना, सब 100% की हो जाना, सब कुछ तब्दील हो जाए।
ਇਹ ਆ ਸੱਚੀ ਆਰਾਧਨਾ, ਇਹ ਆ ਸੱਚੀ ਪਛਾਤਾਪ ਦੇ ਗੀਤ ਔਰ ਆ, ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਗੀਤ ਔਰ ਆ। ਵੈਸੇ ਗੀਤ ਗਾਣੇ ਆਨੰਦ ਵਾਲੇ ਗੀਤ ਗਾਣੇ ਉਹ ਗੀਤ ਹੋਰ ਆ। ਬਾਇਲ ਪੜਿਆ ਕਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਗੀਤ ਗਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਕਹਿ ਰਹੀ ਸ਼ਾਸ਼ੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਾ ਲਿਆ, ਪਰ ਪੁੱਛਤਾ ਲੈ ਕਿਹੜਾ ਗੀਤ ਆ ਇਹ। ਕਦੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਧਿਆਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦਿਨ, ਕਿਹੜਾ ਗੀਤ ਗਾ ਰਿਹਾ? ਆਨੰਦ ਦਾ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਗੀਤ ਵੀ ਆ ਬਾਇਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਜੈਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਗੀਤ ਵੀ ਆ ਬਾਇਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਗਾਉਂਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ? ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ? ਪਛਤਾਪ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਓਗੇ ਨਾ, ਪਛਤਾਪ ਦੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਰੂਹ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਆਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਓ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਿਖਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸੰਡੇ ਗੀਤ ਕਿਹੜੇ ਗਾਏ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਦੂਜੇ ਉਹ ਕੀ ਗਾ ਰਿਹਾ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਅਲੌਕੀ ਗੀਤ। ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਮਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਇਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਲਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਾਹਰੋਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਆ, ਗਾ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਗਾ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਤਾ ਕਿਉਂ? ਇੱਕ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਵਰਸ਼ਿਪ ਕਰਨੀ ਆ, ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰਨੀ ਆ। ਬੋਲੋ ਅਸੀਂ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਬੋਲੋ ਅਸੀਂ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਕਰਨੀ? ਬੋਲੋ ਅਸੀਂ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਲਈ ਕਰਨੀ ਆ। ਮੈਂ ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਡੇਲ ਦੇਣਾ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹਦੀ ਬੇਦੀ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਝਾਠਾਉਣਾ। ਇਹ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਬੋਲੋਗੇ? ਵਿੱਚ ਕਹੀਏ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਬੋਲੋ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹ ਅੱਛਾ ਇਹ ਸਿਖਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦੇ ਆ? ਵਰਸ਼ਿਪ ਗੀਤ ਗਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਵਰਸ਼ਿਪ। ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੇ ਗੀਤ ਨਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣ ਲਈ, ਉਠਾਤੇ ਹੈ ਤੇਰਾ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਘੁਟਨੋ ਪਰ ਹਮ ਆਕੇ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੁਝਸੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਮ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਹੋ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹਮ ਗਾਏ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮਹਿਮਾ ਦੇਣ ਲੱਗੀ, ਠੀਕ ਆ। ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਵਚਨ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਅਤੇ ਸੁਣੇ ਜਾਣ 'ਤੇ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦੇਵੇ। ਆਈਏ।